स्कूल के एक छोटे से क्लासरूम में बच्चे अपने अपने डेस्क्स पर बैठे थे। आज का दिन थोड़ा अजीब लग रहा था। टीचर मिस्टर थॉमसन, जो थोड़ा सख्त और मजाक करने वाला आदमी था, आज भी अपने यूजुअल अंदाज में था। उसका मकसद हमेशा स्टूडेंट्स को थोड़ा चैलेंज देना होता था, लेकिन कभी कभी उसका मजाक थोड़ा ज्यादा तेज हो जाता था। ईशा, एक छोटी सी ब्लैक लड़की, अपनी जगह पर बैठी थी। उसके बाल गले के नीचे बंधे हुए थे और उसके हाथ में एक किताब थी। आयशा को पढ़े का शौक था और वो हमेशा अपने सपनों के बारे में सोचती रहती थी। उसका सबसे बड़ा सपना था कि वो एक दिन अपने पिता के जैसे एक पायलट बने। आज क्लास में टॉपिक था हमारे सपने। हर स्टूडेंट को अपने सपने के बारे में बताना था। जब ईशा की बारी आई तो उसने अपनी आवाज में थोड़ी शर्मीली सी बात की। मेरे डैड पायलट हैं। मैं भी उनकी तरह आसमान में उड़ना चाहती हूं। क्लास में कुछ बच्चों ने हंसना शुरू कर दिया। उनके चेहरों पर वो थोड़ी सी छोटी सी मजाक की झलक थी। लेकिन जो सबसे ज्यादा अजीब था वो था मिस्टर थॉमसन का रिएक्शन। उसने मस्कुरेट हुए कहा, पायलट? हाँ जरूर, तुम्हारे दट पायलट हैं। कितना अजीब है ये। टीचर के लफ्जों में मजाक छुपा था और वो चाह रहा था कि क्लास के लोग भी हंस पड़ें। कुछ स्टूडेंट्स हंस पड़े, कुछ चुप रहे और कुछ कंफ्यूज्ड नजर आए। ईशा के दिल में एक दाढ़ भर गया। उसने अपनी आंखें नीचे कर ली। उसके चेहरे पर घाम और शर्म का मिला जुला इजहार था। लेकिन आयशा चुप नहीं हुई। वो अपने दाढ़ को अपने हिम्मत के साथ छुपाया हुआ थी। उसने सोचा, मेरे पिता मेरे लिए गर्व की बात है। वो दुनिया के सबसे अच्छे पायलट हैं। किसी को हक नहीं कि उनका मजाक उड़ाए। मिस्टर थॉमसन ने फिर कहा, देखो बेटा, ये सपने बहुत बड़े होते हैं, पर जिंदगी में सब कुछ आसान नहीं होता। कभी कभी रियलिटी सपनों को तोड़ देती है। उसका मकसद था आयशा को नीचा दिखाना, ताकि वो अपने सपने छोड़ दे। क्लास में एक सुकून सा छाया। सब स्टूडेंट्स मिस्टर थॉमसन की बात सुन रहे थे और कुछ लोगों की नजर आयशा पर थी। लेकिन आयशा ने अपनी हिम्मत से अपनी जुबान को संभाला और बोला, सर, मेरा दाढ़ सच में पायलट हैं। वो हर रोज आसमान में उड़ते हैं। मैं भी एक दिन उनकी तरह हिम्मत और मेहनत से अपना सपना पूरा करूंगी। इस बात पर कुछ स्टूडेंट्स फिर से थोड़ा हंसने लगे, लेकिन इस बार उनकी हंसी में थोड़ी सी ताजगी थी। वो सोच रहे थे कि शायद आयशा सच में अपने सपने को पूरा करेगी। मिस्टर थॉमसन ने गुस्से में थोड़ा ज्यादा जोर से कहा, बेटा, ये सब बातें छोटी उम्र के बच्चों को अच्छी लगती हैं, पर जब बड़ी दुनिया सामने आती है तो सब कुछ बदल जाता है। आयशा ने अपने दिल में कहा, आप गलत हैं सर। मेरे डैड ने मुझसे कहा है कि अगर दिल में सच्चा जज्बा हो तो कोई भी सपना बड़ा नहीं होता। टीचर की बातों ने उसकी हिम्मत को थोड़ा चोट पहुंचाई थी, लेकिन उसके चेहरे पर अब भी एक चमक थी। उसने अपनी कुर्सी थोड़ी सी सीधी की और सोचा कि वो अपने सपने के लिए लड़ती रहेगी, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। क्लास के बाद जब सब बच्चे अपने कमरों से बाहर निकले तो आयशा अपनी जगह पर खड़ी थी, थोड़ी सी उदास, लेकिन फिर भी हिम्मत से भारी हुई। उसके दिल में एक छुपी हुई ताकत थी जो उसके सपनों को सच करने की कोशिश कर रही थी। मिस्टर थॉमसन ने सोचा, यह लड़की कुछ अलग है, शायद उसमें कुछ खास बात है। लेकिन वो अपने ईगो को छुपाने के लिए कुछ नहीं बोला। आयशा की आंखों में एक गहरी चमक थी। उसने सोचा, कल जब मैं स्कूल आऊंगी तो सबको दिखाती हूं कि मेरा सपना सच है। सस्पेंस ये था कि क्या आयशा सच में अपने सपने को पूरा करेगी? क्या टीचर उसकी मेहनत और जाज्बे को समझ पाएगा? और क्या क्लास के बच्चे उसकी हिम्मत को नजरअंदाज करेंगे या उसकी तारीफ करेंगे? सब कुछ अगले दिन स्कूल में सामने आएगा। आयशा की कहानी अभी शुरू हुई थी। उसका सपना अभी भी जिंदा था और वो कभी भी हार नहीं मानने वाली थी। ये कहानी एक छोटी सी लड़की की नहीं, बल्कि हर उस इंसान की है जो अपने सपने के लिए लड़ता है, चाहे रास्ते में कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आएं। अगला दिन स्कूल मेन शुरू हुआ। आयशा ने अपने सपने को लेकर ज्यादा हिम्मत ली थी, लेकिन स्कूल के रास्ते उतने आसान नहीं थे जितना वो सोचती थी। जब वो क्लासरूम से निकालकर हॉलवे में चली तो कुछ स्टूडेंट्स उसकी तरफ देखे और फिर हंसी में फिर गए। उनमें से कुछ ने उसका मजाक बनाना शुरू कर दिया। पायलट की बेटी? हाँ हाँ, तुम्हारे दाढ़ तो सिर्फ टैक्सी ड्राइवर होंगे। एक लड़का बोला। डॉ ईशा ने अपनी आंखें नीचे की ओर चलती रही।
उसके दिल में दाढ़ था, लेकिन वो चुप रही। उसका दिमाग सोच रहा था, मुझे साबित करना होगा कि मैं सच कह रही हूं। तभी स्कूल गेट पर एक आवाज सुनाई दी। सब बच्चे और टीचर्स हैरान होकर वहां की तरफ देखने लगे। एक बड़ा हेलीकॉप्टर स्कूल के गेट पर उतर रहा था। सब लोग हैरान थे। सब बच्चे और टीचर्स कोर्टयार्ड में भाग गए। हेलीकॉप्टर के दरवाजे खुले और एक आदमी उतरकर स्कूल की तरफ चला। वो आदमी किसी और नहीं था, बल्कि आयशा के पिता, कैप्टन डेविड कैप्टन डेविड एक स्किल्ड पायलट अपनी यूनिफॉर्म में था। उसके चेहरे पर एक मुस्कान थी जो गर्व और प्यार दिखाती थी। वो अपनी बेटी के पास आया और उसके कंधे पर हाथ रखा। मिस्टर थॉमसन भी हेलीकॉप्टर के पास आया, जहां सब लोग जमा हो रहे थे। उसकी आंखों में हैरानी थी और वो चुप हो गया। उसे समझ आ गया कि उसने आयशा का मजाक बनाकर कितनी बड़ी गलती की है। कैप्टन डेविड ने सबके सामने कहा, मैं आयशा का पिता हूं। मैं पायलट हूं और हर दिन आसमान में उड़ता हूं। मेरा काम मुश्किल है, लेकिन मैं अपनी बेटी को सिखाता हूं कि सपने सच करने के लिए हिम्मत और मेहनत चाहिए। आयशा के क्लासमेट्स और टीचर्स उसकी तरफ देख रहे थे। उनके चेहरों पर अब रिस्पेक्ट थी और कुछ लोग शर्मिंदा भी लगे। मिस्टर थॉमसन ने धीरे से कहा, आयशा, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे सपने को समझा नहीं। आयशा ने मुस्कुराकर कहा, सर, गलती सबसे होती है। आप समझ गए हैं, ये सबसे बड़ा काम है। हेलीकॉप्टर के गिरने के बाद स्कूल का माहौल बदल गया था। सबको पता चल गया था कि आयशा के सपने सच हैं और उसके पिता एक हीरो हैं। सस्पेंस अब ये था, क्या आयशा अपने पिता की मदद से अपना सपना पूरा कर पाएगी? क्या वो अपने सपने में कामयाब होगी? और क्या स्कूल का माहौल उसके लिए सपोर्टिव बनेगा? अगला दिन और भी ज्यादा मुश्किलें ला सकता था, लेकिन आयशा के दिल में एक नई रोशनी थी। वो अब अपने रास्ते पर चलने के लिए तैयार थी। अगला दिन स्कूल में कुछ बदलाव था। आयशा की कहानी हेलीकॉप्टर के आने के बाद स्कूल में हर जगह चर्चित हो गई थी। बच्चे अब उसके सपनों को लेकर ज्यादा इज्जत करने लगे थे, लेकिन सब कुछ इतना आसान नहीं था। क्लासरूम में मिस्टर थॉमसन अपनी गलती को समझने लगा था। वो चाहता था कि आयशा को दिखाए कि वो सच में बदल गया है। उसने सोचा कि उसके लिए एक लेसन प्लान तैयार करे जिसमें सबको एक दूसरे की इज्जत करनी सिखाए। स्कूल के प्रिंसिपल ने भी मिस्टर थॉमसन की मदद की और एक स्पेशल प्रोग्राम अनाउंस किया जिसमें स्टूडेंट्स अपने सपने और चैलेंजेस शेयर करेंगे। इस प्रोग्राम का मकसद था सबको मोटिवेट करना और एक दूसरे के लिए समझदारी बढ़ाना। आयशा ने हिम्मत जताई और इस प्रोग्राम में अपनी कहानी सबके सामने बयां की। उसने बताया कि कैसे उसके पिता ने उसे सपने देखना सिखाया और उसने कैसे अपनी मुश्किलें झेली। जब आयशा की बात खत्म हुई तो मिस्टर थॉमसन खड़ा हुआ और कहा, आयशा, तुम्हारी कहानी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है। मुझे अफसोस है कि मैंने पहले तुम्हें समझा नहीं। आज से मैं सबके सपनों की इज्जत करूंगा। क्लास में सब बच्चे खुश हुए। उन्होंने मिस्टर थॉमसन को तालियां दी। आयशा के चेहरे पर एक मुस्कान थी जो उसकी हिम्मत और हिम्मत का सबूत थी। सस्पेंस। लेकिन स्कूल में एक और बड़ा इम्तिहान था जो आयशा का इंतजार कर रहा था। क्या वो अपने सपने को सच में पूरा कर पाएगी? और क्या उसके टीचर और क्लासमेट्स उसका सही सपोर्ट करेंगे? यह कहानी अभी भी चल रही थी। हर दिन नए चैलेंजेस और नए लेसन्स ला रहा था, लेकिन आयशा तैयार थी। वो अपने सपने को जीतने के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। अगला हिस्सा और भी दिलचस्प होगा जब आयशा को एक बड़ा मौका मिलेगा अपने सपने के करीब जाने का। स्कूल के छत पर एक बड़ी तैयारी हो रही थी। प्रिंसिपल ने सब स्टूडेंट्स को एक खास प्रोग्राम में बुलाया था। आयशा को भी बुलाया गया था, पर उससे पता नहीं था कि यह प्रोग्राम उसके लिए कितना खास होगा। जब आयशा क्लासरूम में आई तो सब उसकी तरफ क्यूरियस नजर से देख रहे थे। कुछ स्टूडेंट्स उसे तालियां भी बजा रहे थे। आयशा का दिल तेज तेज धड़क रहा था। उसने सोचा, क्या हो रहा है? फिर प्रिंसिपल ने माइक्रोफोन उठाया और बोला, आज हमारे स्कूल में एक बहुत खास मेहमान आए हैं। वो है कैप्टन अमीर, एक फेमस हेलीकॉप्टर पायलट। सब स्टूडेंट्स हैरान हो गए। आयशा के चेहरे पर एक छोटी सी मुस्कान थी। वो जानती थी कि ये कैप्टन अमीर उसके पिता हैं, पर सबको पता नहीं था। कैप्टन अमीर आया और सबके सामने अपनी कहानी शेयर करने लगा।
उसने बताया कि कैसे वो छोटे शहर से आकर इतना बड़ा पायलट बना। उसकी कहानी में मेहनत, हिम्मत और सपनों की ताकत थी। फिर उसने कहा, मैंने सुना है कि मेरी बेटी आयशा को लोग मजाक बनाते हैं, लेकिन मैं उसे ये बताना चाहता हूं कि सपने सच हो सकते हैं अगर हम कभी हार ना माने। सब बच्चे और टीचर्स प्रभावित हो गए। आयशा की आंखों में आंसू आ गए। वो गर्व से भर गई थी। मिस्टर थॉम्सन ने भी अपनी गलती मानी और आयशा से माफी मांगी। उसने कहा, आयशा, तुमने मुझे सिखाया कि हर किसी की इज्जत करनी चाहिए। तुम सच में एक हीरो हो। सस्पेंस। लेकिन आयशा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अभी बाकी था। क्या वो अपने सपने को पूरा कर पाएगी और क्या स्कूल उसका पूरा साथ देगा? यह कहानी अभी शुरू हुई थी। अगले हिस्से में हम देखेंगे कि आयशा अपने सपने की तरफ कैसे बढ़ रही है और उसके रास्ते में क्या मुश्किलें आती हैं। आयशा ने अपने पिता कैप्टन अमीर के बारे में सब कुछ सुना। उसकी हिम्मत बढ़ गई थी। उसने सोचा, मैं भी एक दिन पायलट बनूंगी। स्कूल में नए दिन की शुरुआत हुई। आयशा ने अपने सपने के लिए मेहनत करनी शुरू कर दी। वो क्लासरूम में ध्यान से पढ़ाई करती और एक्स्ट्रा टाइम निकालकर साइंस और जियोग्राफी के बारे में भी सीखने लगी। लेकिन हर चीज इतनी आसान नहीं थी। कुछ बच्चे अब भी उसका मजाक उड़ाते। उनका कहना था, पायलट बनना तुम्हारे बस की बात नहीं। आयशा को दुख होता, लेकिन वो चुप रहकर अपने सपने पर फोकस करती। उसके पिता उससे हमेशा कहते, कभी हार मत मान आयशा, तुम सब कुछ कर सकती हो। एक दिन स्कूल में एक एविएशन वर्कशॉप हुई। कैप्टन अमीर ने उस वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज किया था। आयशा ने वहां शामिल होकर हेलीकॉप्टर्स के बारे में ज्यादा जाना। उसने हेलीकॉप्टर के कंट्रोल्स को टच किया और पायलट के कैबिन को देखा। उस दिन आयशा की आंखों में नए सपने चमकने लगे। उसके अंदर एक नई ताकत जगी। स्कूल के टीचर्स ने भी आयशा की मेहनत को नोटिस किया। उन्होंने उसे एनकरेज किया और कहा, तुम्हारी हिम्मत से हम सबको सीखना चाहिए। लेकिन एक बड़ा टेस्ट अभी आना था। स्कूल के प्रिंसिपल ने कहा, आयशा, तुम्हें एक छोटी सी प्रेजेंटेशन देनी होगी जहां तुम अपने सपने के बारे में सबको बताओगी। आयशा को डर लग रहा था, लेकिन उसके पिता ने उससे कहा, डर को पीछे छोड़ो, तुम्हारे सपने तुम्हें बुलाते हैं। सस्पेंस। क्या आयशा अपनी प्रेजेंटेशन में अपने सपने को सबके सामने अच्छे से बयान कर पाएगी? क्या उसके क्लासमेट्स उसका साथ देंगे? ये सब अगले हिस्से में पता चलेगा। अगला हिस्सा देखो जहां आयशा की कहानी और भी ज्यादा दिलचस्प हो जाती है। स्कूल की असेंबली हॉल में सब स्टूडेंट्स, टीचर्स और स्टाफ इकट्ठा थे। आज आयशा की प्रेजेंटेशन का दिन था। हर कोई क्यूरियस था कि आयशा क्या बोलेगी। आयशा थोड़ी नर्वस थी, लेकिन उसके पिता कैप्टन अमीर ने उसका हाथ पकड़कर कहा, तुम तैयार हो, बस अपना दिल सुनो। जब आयशा स्टेज पर गई, सबकी नजर उस पर थी। कुछ लोग अब भी उसके सपने को लेकर डाउट कर रहे थे। आयशा ने गहरी सांस ली और बोला, मेरे पिता एक पायलट हैं। उन्होंने मुझे सिखाया कि हिम्मत और मेहनत से कुछ भी मुमकिन है। वो अपने पिता की तस्वीर दिखाती है जिसमें वो हेलीकॉप्टर के सामने खड़े हैं। आयशा ने बताया कि वो एक दिन पायलट बनने के लिए तैयारी कर रही है। उसने अपने सपने के पीछे की मेहनत और चैलेंजेस के बारे में भी कहा। सबको उसकी बातें सुनकर हैरानी हुई। जो लोग उसका मजाक उड़ाते थे वो अब चुप हो गए। कैप्टन अमीर भी प्राउड था अपनी बेटी पर। वो ऑडियंस में खड़ा था। उसकी आंखों में गर्व और खुशी थी। आयशा की प्रेजेंटेशन के बाद टीचर्स ने तालियां बजाई। बच्चे भी उससे एनकरेज करने लगे। लेकिन प्रेजेंटेशन के बाद एक अजीब आवाज आई। बाहर हेलीकॉप्टर की आवाज थी। सब लोग बाहर निकले तो देखा कि एक बड़ा हेलीकॉप्टर स्कूल के गेट पर लैंड कर रहा था। सबके चेहरे हैरत से भरे थे। हेलीकॉप्टर से कैप्टन अमीर उतरकर आयशा के पास आया। उसने कहा, आयशा ने सबको दिखाया कि सपने सच हो सकते हैं, बस हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। सस्पेंस। क्या टीचर जो पहले आयशा को टीज करता था अब उसके सामने अपनी गलती मानेगा? ये सब अगले हिस्से में पता चलेगा। स्कूल गेट पर हेलीकॉप्टर लैंड होने के बाद कैप्टन अमीर ने सबके सामने अपनी बेटी आयशा को गाले लगाया। सब लोग खुश थे, लेकिन सबसे ज्यादा खुशी आयशा के चेहरे पर थी। मिस्टर थॉम्सन, जो पहले आयशा को टीज करता था, अब चुप था। उसकी आंखों में कुछ बदलाव था, शायद शर्म या अफसोस। असेंबली हॉल में जब सब वापस गए, मिस्टर थॉम्सन ने हिम्मत
ज्योति और आयशा के पास आकर कहा, मुझे माफ कर दो आयशा, मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया, लेकिन तुमने साबित कर दिया कि तुम सच में एक स्ट्रांग और टैलेंटेड लड़की हो। आयशा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, शुक्रिया सर। सबको अपने सपनों पर यकीन रखना चाहिए, चाहे लोग कुछ भी कहें। उस दिन से मिस्टर थॉमसन ने अपने एटीट्यूड में बदलाव लाया। वो आयशा और दूसरे स्टूडेंट्स को सपोर्ट करने लगा। स्कूल में सबने सीखा कि इज्जत और हिम्मत कितनी जरूरी होती है। ईशा ने भी अपने सपने पर और मेहनत की। वो आज भी हेलीकॉप्टर पायलट बनने की तरफ बढ़ रही है। सबको यह कहानी याद रहेगी कि कभी भी किसी को उनके सपनों की वजह से अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, और यह भी सीखना चाहिए कि गलती मानकर सुधरना सबसे बड़ा गुनाह नहीं, बल्कि एक हिम्मत है। ईशा की हिम्मत और उसके पिता की मदद ने सबको एक नई रोशनी दिखाई। स्टोरी यहां खत्म होती है, लेकिन आयशा की जिंदगी की जर्नी अभी भी चल रही है। आगे क्या होगा, शायद एक दिन हम उससे हेलीकॉप्टर पिलोट के रूप में देखें। ये कहानी सबको एक मिसाल देती है, कभी किसी को उसके सपनों की वजह से नीचा मत समझो और हर किसी में छुपी हुई ताकत को पहचानो।